is probably the best smartphone on a camera. जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ X90 Pro Plus के बारे में। ये हमने चाइना से मंगाया हुआ है, बट आई कुड नॉट वेट। इंडिया में ये लॉन्च होने वाला है। पिछले टाइम Pro Plus जो है वो लॉन्च नहीं हुआ। दिस टाइम इट इज गोइंग टू लॉन्च। फर्स्ट इंप्रेशंस करते हैं। अगर ये वीडियो अच्छा लगता है लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। बहुत सारे वीडियोस आ रहे हैं, स्पेशली कैमरा के मामले में। ब्लैक बॉक्स है दोस्तों, चाइनीज में कुछ लिखा हुआ है, दिस इज द फोन, एंड बहुत सारी चीजें हैं जो स्टैंड आउट होती है, और उसमें से एक है डिजाइन। कवर के ऊपर से तो आपको पता ही चल गया होगा कि डिजाइन इसका कैसा है। USB Type-C to Type-C चार्जिंग केबल आती है। दिस इज 80 वॉट फ्लैश चार्ज। जी हाँ, ये देखिए, दिस सिम कार्ड टूल है। जी हाँ, टू अनवील द फोन। लेदर है दोस्तों, दिस इज लेदर फिनिश एंड लुक एट दैट। कैमरा मॉड्यूल जो है थोड़ा रेज्ड है, और साइड में भी देखोगे दिस वन रियली लुक्स रिच। मतलब ये जो रिंग जाती है साइड में विच इज शाइनी, लुक्स वेरी वेरी नाइस।